ये कहानी है एक गाय गौरी और उसके छोटे से नवजात बछड़े मोती की। एक ऐसी कहानी जो हर उस इंसान को सोचना सिखाएगी जो दूध को सिर्फ उत्पाद समझता है, भावनाएं नहीं। गांव के बाहर एक बड़ी डेयरी थी, डिस्को डेयरी। बाहर से चमकदार, साफ सुथरी, पर अंदर कई अधूरी कहानियां कैद थीं। गौरी, एक खूबसूरत, शांत और बेहद प्यारी गाय, महीनों से अपने बच्चे के आने का इंतजार कर रही थी। वो जब भी अपने पेट पर नजर डालती, अपनी बड़ी बड़ी आंखों में एक चमक आ जाती। वो हर दिन अपने बच्चे के सपने सजाती। कभी सोचती वो पहले उसे चाट कर साफ करेगी, कभी सोचती वही उसके पहले कदमों का सहारा बनेगी। पर उसे क्या पता था, डिस्को डेयरी में मांग दूध की होती है, ममत्व की नहीं। एक रात तेज बारिश में गौरी ने दर्द सहते हुए एक प्यारे से छोटे से बछड़े को जन्म दिया। एकदम सफेद, आंखें बंद, दुनिया में पहली बार सांस लेता हुआ। गौरी ने तुरंत उसे अपनी तरफ खींचा, प्यार से चाटा और पहली बार उसके कानों के पास धीमे से बोली, मोती। ये उसका नाम भी उसी पल तय हो गया था। मोती भी मां के शरीर की गर्माहट महसूस कर सिसकते हुए उसके पास सिमट गया। दोनों की पहली मुलाकात, बस कुछ मिनटों की खुशियां। पर डेयरी वालों का हिसाब अलग था। नवजात मोती के कदम संभल भी नहीं पाए थे कि दो लोग बाल्टी और रस्सी लेकर आ गए। गौरी ने डर से मोती को अपने पैरों के बीच छुपाने की कोशिश की। मोती भी मां की गर्मी पकड़कर चिपक गया। पर इंसानों की पकड़ ममता से ज्यादा मजबूत निकली। उन्होंने मोती को खींचकर अलग किया। गौरी पूरा जोर लगाकर चिल्लाई। उसकी आंखों से बड़े बड़े आंसू गिरने लगे। पहली बार, और शायद आखिरी बार, उसने इतनी बेबसी से आवाज लगाई, मां हूं मैं, मत ले जाओ। पर डेयरी वालों को सिर्फ दूध चाहिए था। मोती को छोटे से कमरे में बंद कर दिया गया। गौरी को वापस बंधे हुए खूंटे पर ले जाकर बैठा दिया गया। मोती रो रहा था। गौरी उसके रोने की आवाज सुनकर जमीन को खुरच रही थी। उसका पूरा शरीर कांप रहा था। वो बार बार रस्सी तोड़ने की कोशिश करती, पर असफल होती रही। उसकी आंखें दरवाजे पर टिकी थीं। शायद अभी उसका बच्चा वापस आएगा। शायद ये सब सपना हो। शायद दुनिया इतनी बेरहम नहीं हो सकती। पर रात गुजर गई, आवाजें बंद हो गईं और गौरी भी थक कर चुप हो गई। पर उसकी आंखें रात भर खुली रहीं, क्योंकि माँओं को नींद तभी आती है जब बच्चे सुरक्षित हों। उधर मोती छोटे से कमरे में कांप रहा था। पहली बार उसने दुनिया देखी और पहली ही बार खो दिया अपनी दुनिया। वो बार बार दीवार के पास जाकर पास